क्या हाल है मित्रों, स्वागत है फिर से एक बार आपके अपने YouTube चैनल पर। और आज हम करने वाले हैं जेब्रॉनिक्स के मैक्स प्लस कीबोर्ड की अनबॉक्सिंग और जानते हैं क्या है उसकी खासियत और क्या है उसमें कमियां। तो ज़्यादा टाइम ना वेस्ट करते हुए चलिए शुरुआत करते हैं इसके अनबॉक्सिंग की। तो करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग दोस्तों। और ये मेरे भाई अभिषेक शर्मा ने परचेज़ किया है अमेज़ॉन से। उनको पड़ा है ये 2800 का। बाकी आप इसकी मार्केट वैल्यू चेक करेंगे तो आपको ये पड़ेगा 3000 का। तो ये है इसका कुछ बॉक्स और सामने लिखा हुआ है प्रीमियम मैकेनिकल कीबोर्ड जेब मैक्स प्लस गेमर्स ड्रीम। तो मैकेनिकल कीबोर्ड जो होता है वो 90% गेमर्स के लिए ही होता है और बाकी टाइपिंग्स जो करते हैं उनके लिए। और अगर हम इनकी ये बात करें नीचे लिखे हुए स्पेसिफिकेशंस की, तो इसमें है इंटीग्रेटेड मल्टीमीडिया कीज़, USB एंड की रोल ओवर, ब्रेडेड केबल, रिमूवल स्विचेस एंड की कैप्स, एंटी डस्ट डिज़ाइन, मल्टी कलर LED, हैवी ड्यूटी, 21 LED मोड्स, 1 प्रोग्रामेबल मोड, 4 लेवल्स ऑफ ब्राइटनेस, 4 LED स्पीड मोड्स। तो आइए देखते हैं दोस्तों इसके फीचर्स अंदर क्या हैं, और यह सिर्फ डब्बे पे मेंशन तो नहीं है। और पीछे दिए गए हैं कुछ इसके प्राइस वगैरह के ऊपर, या जो भी बॉक्स में है सब दिया गया हुआ है इसके पीछे मेंशन। तो जो MRP दी गई हुई है इसकी बॉक्स पर वो है 3499, लेकिन आप इसे 3000 में ख़रीद सकते हैं। तो आइए दोस्तों करके देखते हैं इसकी अनबॉक्सिंग। तो ये है दोस्तों प्रीमियम जेब्रॉनिक्स का मैक्स प्लस कीबोर्ड। तो हियर इट इज जेब्रॉनिक्स मैक्स प्लस मैकेनिकल कीबोर्ड। ये है एक फुल साइज कीबोर्ड। तो ये है दोस्तों हमारा जेब्रॉनिक्स का मैक्स प्लस कीबोर्ड, और ये है इसके ऊपर 11 इंटीग्रेटेड मल्टीमीडिया कीज, और ये है एक फुल साइज मैकेनिकल कीबोर्ड जिसके अंदर हमें मिल जाती हैं 104 कीज़। और बात करते हैं अगर इसकी लाइटनिंग मोड की, तो इसमें है 9 प्री प्रोग्राम्ड मोड्स ऑफ लाइटनिंग और 1 प्रोग्रामेबल मोड। तो ये करते हैं दोस्तों इसके मोड्स, लाइटनिंग मोड्स की बात। तो ये है इसका पहला मोड, और दूसरा कुछ ऐसे वेव मोड की तरह, और तीसरा मोड है इसका ये, चौथा, पांचवा सिर्फ गेमिंग कीज ही इसके अंदर आएंगी, और पांचवा, छठा। तो इस तरह इसके अंदर है 9 प्री प्रोग्राम्ड लाइटनिंग मोड्स और एक है प्रोग्रामेबल मोड। तो आप अपनी तरह इसे सेट कर सकते हैं। तो बात करें अगर इस स्पीड की, तो आप स्पीड यहाँ से सेट इसकी कर सकते हैं। ये है सबसे स्लो स्पीड, और सबसे फास्ट अगर मैं करके दिखाऊं तो ये है इसकी सबसे फास्ट स्पीड। और अगर हम ब्राइटनेस सेटिंग की बात करें तो वो आप कर सकते हैं कर्सर से। तो ये हो गई है ब्राइटनेस इसकी बिल्कुल डाउन, और ये हो गई है इसकी ब्राइटनेस फुल। तो बात करते हैं अब गेमिंग कीज़ के बारे में। तो ये मैकेनिकल कीबोर्ड ज़्यादातर मेरे गेमर्स भाई लेते हैं, और गेमिंग करने में उन्हें कोई परेशानी ना हो तो इसका आता है डिसेबल और इनेबल का ऑप्शन। विंडोज़ कीज़ जो होती हैं इनमें आप उनको डिसेबल भी कर सकते हैं और इनेबल भी कर सकते हैं। तो दोस्तों हमें मिल जाती है इसके साथ एक ब्रेडेड केबल, और जो USB कनेक्टर मिलता है वो मिलता है हमें गोल्ड प्लेटेड। अब बात करते हैं इसके बैक साइड की। तो बैक साइड में हमें मिल जाती हैं कुछ रबर ग्रिप और कुछ इसके स्टैंड्स से हमें ये फ़ायदा होता है, और रबर ग्रिप से ये फ़ायदा होता है कि हमारे गेमर्स भाई जब गेमिंग करते हैं तो ये कीबोर्ड हिलता नहीं है, तो ये स्टेबल रहने में मदद करता है। तो दोस्तों ये था हमारे कीबोर्ड के बारे में जानकारी। और साउंड अगर इसकी आपको मैं बताऊं तो बहुत ही डिसेंट सी, जो मतलब मेरे भाई हैं जो गेमर्स हैं जो टाइपिंग वाले हैं उन्हें इसकी साउंड बहुत ही प्यारी लगेगी। और अगर मैं बात करूं उसके कॉर्ड लेंथ की, तो ये है 1.8 मीटर लॉन्ग।
दोस्तों बात करूं अगर मैं इसके एन की रोल ओवर फंक्शंस की, तो वो कुछ इस तरह है कि अगर आप मल्टीपल कीज़ एक साथ प्रेस करते हैं तो ये आपकी इंडिविजुअली एक की को रजिस्टर करता है। और अगर हम इसकी तुलना में मैब्रेन कीबोर्ड की अगर बात करें तो उसमें की रजिस्टर ही नहीं होती। तो ये थे इसके सारे फंक्शंस, ये थी इसकी सारी खासियत। और जो मुझे एक डिसएडवांटेज लगी वो ये कि जेब्रॉनिक्स वाले इसके फ़ॉन्ट्स थोड़ा सा और बढ़िया बना सकते थे जिस तरह की इसकी प्राइसिंग है। तो प्राइसिंग ज़्यादा हाई भी नहीं है, मैकेनिकल फुल साइज़ कीबोर्ड है और 11 इंटीग्रेटेड कीज़ हैं। और अगर मैं बात करूं इसके बिल्ड क्वालिटी की और डिज़ाइन की, तो इसका वेट है 1.27, तो उस हिसाब से आप आइडिया लगा सकते हैं कि इसकी बिल्ड क्वालिटी क्या होगी। तो प्राइस ज़्यादा हाई भी नहीं है और मतलब बिल्कुल ठीक है मेरे हिसाब से। बाकी आप अपना आइडिया या अपना सजेशन मुझे कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। और अगर आपने वीडियो यहाँ तक देखी है तो बहुत बहुत धन्यवाद। चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और वीडियो अच्छी लगी हो तो कमेंट भी करें।